पब्लिक गार्डन वॉकर्स एसोसिएशन की जानिब से। और पीछे 233 अगर लेक्चर्स को देखेंगे, जैसे जनाब गुलाम यज़दानी साहब ने जिक्र किया कि इस तरीक़े का टॉपिक अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ। जब श्रीनिवास साहब ने 1 महीना पहले जब जिक्र किया कि मसूद साहब इस पे हम लेक्चर रखेंगे, तो मुझे भी बहुत खुशी हुई। मेरी अपनी भी कुछ रिसर्च है पिछले 4-5 साल से स्लीप के ऊपर। शुरुआत में मुझे भी कुछ प्रॉब्लम था, तो उसके ऊपर देखा गया कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और टॉपिक का नाम जिस तरीके से रखा गया है, स्नोरिंग इज़ डेंजरस। हाज़रीन, साइकोलॉजी के अंदर एक एरिया है हेल्थ साइकोलॉजी। हेल्थ साइकोलॉजी में रिसर्च के ज़रिए ये कहा गया है 75% जो डिसऑर्डर्स है, हेल्थ डिसऑर्डर्स, इट्स बिकॉज ऑफ साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स। हेल्थ साइकोलॉजी में वर्ड है साइकोसोमैटिक। साइकोसोमैटिक का मतलब ये है, एक लैटिन वर्ड है साइको दिमाग, सोमा जिस्म। दिमाग और जिस्म के ऊपर जो तनाव होता, उसकी वजह से 75% बीमारियां आप और हम लोग मुब्तला है। इसको अंग्रेजी में कहा जाता है कि स्ट्रेस प्रोन डिसीज, साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स, स्ट्रेस प्रोन डिसीज। आम जबान में ये कहा जाता है कि 75% जो बीमारियों का ताल्लुक है वो है आपके लाइफ स्टाइल के ऊपर। और डॉक्टर्स और साइकोलॉजिस्ट का कहना ये है, लाइफ स्टाइल की जो फेहरिस्त है वो बहुत लंबी है, पर उसमें 4 चीज़ें बहुत अहम हैं। एक, हाल तक हम कहते थे फूड हैबिट्स, आजकल हम कहते हैं कंजम्पशन हैबिट। इसका मतलब जो कोई भी चीज़ हमारे जिस्म के अंदर जाती है, कंजम्पशन हैबिट कहते हैं। पहले हम कहते थे फूड हैबिट, जो खाते हैं पीते हैं। अब जो सवाल है खाने पीने का नहीं है, जो आप खाते हैं, जो पीते हैं, जो सांस लेते हैं, जो सुनते हैं, जो देखते हैं, हर एक चीज़ का असर क्या है आपके तनाव से रहेगा। दूसरी चीज़ है वो है फिजिकल एक्टिविटी, आप कितना चलना फिरना है आपका। और तीसरी जो चीज़ है रिलेशनशिप विद अदर्स, आपके ताल्लुकात, आपके रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब जिसके साथ काम कर रहे हैं कैसे हैं। चौथी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है स्लीपिंग हैबिट्स। तो ये 4 चीज़ों का दारोमदार आपकी शख्सियत के ऊपर, आपकी तर्ज ज़िंदगी, आपके लाइफ स्टाइल के ऊपर होता है। अगर ये 4 चीज़ें कंट्रोल में अगर है तो इंशाल्लाह 75% बीमारियों से हम दूर रह सकते हैं। इसमें बदकिस्मती से पिछले कई साल से 10-15 साल से जो तालीम और जो इकोनॉमिकली हम ऊपर आए हैं, उसके कई नुकसानात हैं। उसका एक सबसे बड़ा नुकसान है इंसान को नींद का नहीं आना। और डॉक्टर साहब आपको बताएंगे कि जितने पढ़े लिखे लोगों के जो बीमारियां हैं, प्रोफेशनल लोगों के बीमारियां हैं, और जो पैसे वालों के जो बीमारियां हैं, अमीर लोगों के, उसको मेडिकल टर्म में कहा जाता है मेटाबॉलिक सिंड्रोम। मेटाबॉलिक सिंड्रोम का मामला ये है कि आपका जो ब्लड प्रेशर है, आपका हाइपरटेंशन है, आपका डायबिटीज़ लेवल है और आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल है। ये ज़्यादा पढ़े लिखे लोग, ज़्यादा शहर में जो रहते हैं, ज़्यादा अमीर जो लोग रहते हैं उनके साथ है। और ये जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम का जो रीज़न है वो आपकी नींद सही नहीं है। अब नींद का नहीं आना 2 चीज़ों पे मुनहसिर है। एक तो आप सोना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। अगर सोना चाहते भी हैं तो नींद नहीं आ सकती है सर। अगर आप इंटरनेट पे जाएंगे स्लीप डिसऑर्डर, सोने के कितने बीमारियां हैं, 100 की लिस्ट आ जाएंगी आपको। महदूद अगर आपको मैं थोड़े चीज़ों में समझाना चाह रहा हूँ तो स्लीप डिसऑर्डर की जो बीमारियां हैं 2 है उसके बाउंड्रीज। नंबर 1 जो शुरुआत है वो स्नोरिंग है, नंबर 1 स्टेप। और जो आखिरी है, जो इंतहा है, एक्सट्रीम पॉइंट है, वो है स्लीप एपनिया। हिंदुस्तान में कई हज़ारों लोग ये नींद की बीमारी से ख़त्म हो जा रहे हैं, पर बदकिस्मती से ये है कि कई आदमी ख़त्म हो जाते हैं। अगर पूछते हैं हम जिम्मेदारों से, अबे कैसा, बोलते हो रात में सो गए थे, रात में खाना खा के
हार्ट अटैक आ गया रात में और इंतकाल हो गया, मगर वो हार्ट अटैक नहीं है। ये स्लीप डिसऑर्डर का इंतहा जो है, एक्सट्रीम जो केस है स्लीप आपने, जहाँ पर इंसान की जो सांस लेने की जो नली है, सांस रुक जाती है 1 मरतबा, 10 मरतबा, 100 मरतबा, कभी कभी 500 मरतबा रुक जाती है नींद में, जो आपको पता नहीं चलता है, स्लीप आपने, और डेंजरस है, और कई लोगों का इंतकाल हो चुका है उसके बारे में और किसी को नहीं मालूम है। और खुशी की बात है कि डॉक्टर साहब आज वो टॉपिक ले रहे हैं। और स्लीप का जो है, स्नोरिंग का मामला है, वो खाने के ताल्लुक से भी है। मेरा सोचना ये है नफ्सियाती तौर पे, जो लोग गरीब हैं नहीं खाते, नींद नहीं आती है। जो लोग अमीर है ज्यादा खाते हैं, नींद नहीं आती है। अब्बास दाना एक शायर है, गुर्बत में उन्हें अशार लिखा है, गरीब माँ ने अपने बच्चों को ये कहकर सुला दिया, गरीब माँ ने अपने बच्चों को ये कहकर सुला दिया, ख्वाब में आएंगे फरिश्ते रोटी लेकर। तो इस वजह से भी नींद नहीं आती है। जो अमीर लोग हैं, जो ज्यादा खाते हैं, उस वजह से भी नींद नहीं आती है। तो हाज़रीन, मुख्तसर ये है, स्नोरिंग का जो मामला है, इसको अंग्रेजी में हम कहते हैं रिलेशनशिप डिस्ट्रक्शन। कई मरतबा ऐसा हुआ, आपकी स्पाउस है, मिसेस है, आपके साथ सोना छोड़ दिए, दूसरे रूम में सो जाते हैं। आपके बच्चे हैं, आपको छोड़ देते हैं, दूसरे रूम में सो जाते हैं। कोई दोस्त आपके साथ सोना नहीं चाहता है, कोई दोस्त और कोई रिश्तेदार आपके साथ सफ़र नहीं करना चाहता है, मगर बदकिस्मती से आपको मालूम नहीं है। ये है, ये स्नोरिंग है, गुराटे, उर्दू में कहते हैं गुराटे। तो ये मामला है। और रिसर्च के जरिए ये पता चला, हिंदुस्तान में अडल्ट्स को 10 में से 4 लोग, जिसमें से आप और मैं भी हो सकता हूँ, वो स्नोरिंग में मुब्तला है। 10 में से 4 लोग। वजूहात क्या है, रीज़न क्या है? नंबर 1 मोटापा, नंबर 2 स्मोकिंग, नंबर 3 अल्कोहल, नंबर 4 रॉन्ग पैटर्न ऑफ स्लीपिंग, औकात जो है आपके सोने के वो गलत है, और लास्ट 1 मेडिकल प्रॉब्लम हो सकता है आपको। रुकावट यही है। कैसा रोकना चाहिए? वजन कम, स्मोकिंग बंद, अल्कोहल रोक देना चाहिए, स्लीपिंग पैटर्न, सोने और उठने की टाइमिंग एक साथ रहना चाहिए। कभी कभी आप डिस्टर्ब हो सकता है, और रिसर्च के जरिए ये कहा गया है कि आप ऐसा सीधा सो रहे हैं, अगर आप, जिसको उर्दू में कहते हैं चित्ता सो रहे हैं, सूरत आपकी ऊपर है, सूरत बिस्तर के साइड है, उसमें गुराटे ज़्यादा है। साइड में सोने से गुराटे कम है, और साइड में जो राइट हैंड पे सोते हैं तो नींद अच्छी आती है और गुराटे कम आते हैं। कुछ लोग कहते हैं लेफ्ट हैंड पे भी सो सकते हैं, मगर लेफ्ट हैंड में सोने का एक प्रॉब्लम यह है कि आपका हार्ट नीचे हो जाता है और आपके अंडरस्टैंड के मालूम ऊपर आ जाते हैं, उसमें आपको ख्वाब आ सकते हैं, जिसकी वजह से नींद में खलल पैदा हो सकता है। ये चीज़ है। तो हाज़रीन, आज हमारे लिए खुशी की बात है, जैसे मैंने कहा कि 233 लेक्चर्स में अभी तक इस तरीके का टॉपिक नहीं हुआ। आज टॉपिक है सोने के ताल्लुक से और स्नोरिंग के ताल्लुक से, गुराटों के ताल्लुक से। आज हमारे साथ है डॉक्टर विजय कुमार साहब, और डॉक्टर विजय कुमार साहब का जो ताल्लुक है वो आंध्र प्रदेश से है, तिरुपति से, और अपनी जो तालीम का जो सिलसिला शुरू किए हैं वो श्री वेंकटेश्वरा मेडिकल कॉलेज से MBBS किए हैं तिरुपति। उसके बाद जो पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स है MD पल्मोनोलॉजी में किए। पल्मोनोलॉजी का ताल्लुक है सांस से, तनफ्फुस से है। MD पल्मोनोलॉजी किए हैं, आंध्रा मेडिकल कॉलेज से किए हैं, विशाखापट्टनम। उसके बाद ये फेलोशिप किए क्रिटिकल केयर के ऊपर, फेलोशिप किए स्लीप डिसऑर्डर पे। हाल तक हिंदुस्तान में आम आदमी को छोड़कर पढ़े लिखे लोगों को, यहाँ तक मेडिकल प्रोफेशन में भी नहीं मालूम था कि स्लीप डिसऑर्डर क्या है। मैं समझता हूँ कि कम से कम आंध्र प्रदेश में पहले डॉक्टर है जिन्होंने अपना स्पेशलाइजेशन स्लीप डिसऑर्डर पे किया है, और इनका